दोस्तों अभी फ्लिपकार्ट और अमेजॉन पर सेल चल रही है। सेल के चक्कर में इस भाई ने गवा दिए हैं करीबन 50,000 रुपये। तो इस भाई ने मोबाइल किया था ऑर्डर। तो आप देख सकते हो ये भाई बॉक्स ओपन कर रहा है जो है कुरियर बॉय। तो कुरियर बॉय के सामने ये वीडियो बना रहे हैं और ये कुरियर में से निकल रहा है कुछ साबुन जैसा। तो आप भी इस तरह से सतर्क रहें, सावधान रहें, तो आपके साथ भी फ्रॉड हो सकता है। ज़्यादा लालच के चक्कर में, ज़्यादा ऑफर के चक्कर में इस टाइप का फ्रॉड होता है। तो सबसे पहले आप कोई भी मोबाइल ऑर्डर करें तो उसका वीडियोग्राफी करें और ओपन बॉक्स डिलीवरी लें। तो कुरियर बॉय को ये ज़रा सूचित करें। थैंक यू।